صلی علی رسول کریم. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصلوها فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم انما تجزون ما کنتم تعملون. صدق اللہ. ابھی ہم لوگ بمروڑی گئے تھے تو بتایا ہوا کہ منگل کو لے گا، منگل چھوڑ کر کے وہاں بیان ہوا کرے گا بمروڑی کے مسجد میں. ہم لوگوں نے بلوایا نہیں، پھر دوسری مرتبہ تک گئے تھے. الحمدللہ کافی لوگ وہاں جمع ہو جاتے ہیں، لو شوق ہے. اب کیا ہم سے ہوگا، ہم لوگ جاری رکھیے گا جو بھی صورت ہو. دوبارہ اسامہ سے نے کہا تم پانچ دکان لی، تو پڑھا انہوں نے یہ آیت پڑھی، اس لوہا فصبروا او لا تصبروا سواء علیکم انما تجزون ما کنتم تعملون. صدق اللہ العظیم. ترجمہ اس کا یہ، جہنم کے بارے میں فرما رہے ہیں، اس میں داخل ہو مجرمین سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اس میں داخل ہو پھر خواہ اس کی سہار کرنا یا سہار نہ کرنا، برداشت ہو یا نہ برداشت ہو، یہی میں تم کو رہنا. بہت آزادی اختیار کیا تھا، ہماری نافرمانی کیا تھا. اس لیے وہاں فاصبروا او لا تصبروا، صبر کرو یا نہ صبر کرو، جانا ہے تم کو، رہنا اس میں. سواء علیکم، صبر کرنا اور نہ صبر کرنا برابر ہے. صبر کرنے پر بھی تم کو انعام ہی ملے گا، صبر نہ کرنے پر یعنی کہ عذاب سے تم کو نجات مل جائے. فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم، برابر ہے تم پر. انما تجزون ما کنتم تعملون، تم جزا دیے جاؤ گے وہ جو تم عمل کرتے رہے. انما تجزون ما کنتم تعملون، جو عمل کرتے تھے اس کی جزا آج ملے گی. یہ دارال جزا ہے، دارال عمل بھی ہے، دنیا دارال عمل ہے اور آخرت دارال جزا ہے. یہاں اگر ہم عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم کو جزا دے گا وہاں نیک، اور نہیں تو یہ جہنم موجود تھا. لکھا ہوا ہے کہ حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی جہنم کے بارے میں بھی بیان فرماتے رہتے تھے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری تعلیمات میں جہنم کا ذکر، اس کی مطلب آیتیں کتنی ہیں. حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ نے جہنم کے بارے میں بیان فرماتے رہتے تھے، کتنے جنازے نکل آتے تھے وجہ سے، خوف خدا، خوف جہنم کی وجہ سے کتنے جنازے نکل. کسی نے کہا حضرت سے کہ حضرت آپ صرف جہنم کا بیان کرتے ہیں، خوف کا بیان کرتے ہیں، تو کبھی امید کا بیان تو کر لیجیے. اس کی وجہ سے اتنے جنازے نکل آتے ہیں خوف کی وجہ سے. کہا ٹھیک ہے میں بیان کروں گا. جنت کی آیات پڑھا اور بیان فرمائے، جو رجا امید کی وجہ سے کہ لوگوں کی روحیں پرواز کر گئی، خوف کا بھی اخر رجا کر گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل کا برابر مراقبہ کرتے تھے. آئے صحابہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ جو صورت یہاں ہماری رہتی ہے جنت اور دوزخ کے سلسلے میں، گھر پر نہیں رہتی.
फरमाया कि ऐसे ही सात रख सात होता ही है, जाहिर है कि हमारी खिदमत में रहोगे तो जाहिर है कि ज्यादा इश्तेहजार होगा आखरत का, बाल बच्चों में जाओगे तो जरूर उसका फर्क पड़ जाएगा। इतमान दिलाए कोई ये बात ऐसी नहीं है, सात रख सात होता रहेगा। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दोज़ख का जन्नत का जिक्र खुद कुरान में भरा हुआ है हर जगह, जैसे मुजरिमीन का बयान है, मुतीईन का बयान है उसे मुजरिमीन का बयान है, इताअत करने वालों का बयान है उसे मुजरिमीन का भी बयान है। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदऊन नुज़ुलन मिन ग़फ़ूरिन। मुतीईन से कहा जाएगा वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारे अनफुस जो चाहेंगे वो यहाँ मिलेगा। मुतीईन का जिक्र वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदऊन नुज़ुलन मिन ग़फ़ूरिन। अल्लाह ताला की कितनी बड़ी है, वलकुम फीहा कर लो आमाल, अपने को सुधार लो ताकि ऐसी नेमतें जिनका तुमको तस्वूर भी नहीं है। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा, जो तुम्हारा जी चाहेगा वो मिलेगा। तुमने अपनी शहवत को खत्म किया था हमारे इक्तदा के, तो आज तुम्हारी शहवत पर तुमको अमल करना है, जो जी में आए करो। अब वो कोई कर्ज नहीं है, हमारा यहाँ कोई हुक्म नहीं है, खत्म हो गया जो कुछ करना था। कितनी बड़ी बात, अल्लाह ताला ने कितनी ढारस की आयतें भी नाजिल फरमाई है, शौक दिलाने के लिए भी आते हैं, जौक और शौक, जौक और शौक इतना दिलाया अल्लाह ताला को तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला हम सब लोगों को जहन्नम का खौफ और जन्नत की रजा की नेमत से नवाजे। बहुत बड़ी बात, असल बात तो यही है, हमारे हजरत फरमाते हैं असल बात तो यही है, जन्नत और दोज़ख का बयान असल बात है। जन्नत का याद करो ताकि उभार पैदा हो, शौक पैदा हो अमल का, इस्लाह का, अमल से मुराद खाली हमारे इस्लाह का शौक कि भाई देखो किब्र को छोड़ो, हसद को छोड़ो, इसकी ये कबाए हैं। हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि एक ज़र्रा बराबर किब्र होगा, चाहे खा किसी चीज़ पर हो, माल पर हो या इन पर हो या हुस्न पर हो या नसब पर हो, किसी चीज़ पर किब्र अगर होगा तो जन्नत में नहीं जा सकता, हदीस मौजूद है। हसद के बारे में खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया, हसद वो बीमारी है जैसे आग का असर है, वही हसद का असर है, जैसे आग लकड़ियों को खा जाती है इसी तरह हसद नेकियों को खा जाता है, इसी बीमारी है। ये सब हुजूर की हदीस तो है। मऊआमा में थे, बहुत बड़ा मजबा था, वहां से दीक्षा भी थे, क्या कहूँ, कहा तुम बयान करो, बयान किया मैंने मिश्कात की हदीस है। हर बार मैंने कहा हजरत ये भी तो सब हदीस ही है, मिश्कात में और बहुत सी आमीन भाई ये भी कहा था, आमीन भी जर है, रफी जैन है, हदीसें हैं। मैंने कहा हजरत ये भी तो हदीस है, इसको भी बयान होना चाहिए, मजमे में होना चाहिए, स्टेज पर आना चाहिए। हजरत से कहा मैं माफी जी ये भी बयान में आना चाहिए, बराबर मदरसों में भी आना चाहिए। अरे आमीन विजय पर तीन तीन दिन बहस हो, रफिया जहन पर हो, इसमें भी एक वक़ात के साथ इस पर बयान होना चाहिए, अहमियत के साथ। मर्रू कमरी साहब नहीं, इस तरह न गुजर जैसे बादल गुजर जाता है, तुम हो रुकना चाहिए। रिकाब की हदीसों पर भी रुकना चाहिए, जैसे अहकाम की हदीसों पर रुका जाता है बहस होती है इन हदीसों पर, ताकि कल्ब में रिक्कत पैदा हो। मकसूद है किताब रिकाब उसको कहते ही हैं कि ऐसी हदीसें बयान होती हैं जिसमें रिक्कत पैदा हो, शौक पैदा हो अमल का, खौफ पैदा हो बुरे अमाल से,
अल्लाह ताला हम सबको इस दूत होते हैं। मैं सोच रहा था बयान करूंगा, जब उसे पढ़ा उसामा ने शायद को, तो मुझे बहुत खुशी ये हुई, ये असर भी हुआ और खुशी ये हुई जो मैं कहा करता हूँ कि आदमी अमल से भी जन्नत में जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि कोई शख्स अपने अमल से जन्नत में नहीं जाएगा, है तो इस पर बहस करता हूँ। आपने बहुत सुना को बाहर दी, बहुत बड़े लोग कहते हैं। मैंने कहा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि कोई शख्स अमल के जरिए से नहीं जाएगा, कोई अमल के जरिए। साहबा ने आज किया सुल्ला, क्या आप भी नहीं? फरमाया मैं भी नहीं, मगर ये कि अल्लाह अपनी रहमत में मुझे ढाप है, मगर कि अल्लाह मुझे दे। हमारे दोस्त हैं वो कहते हैं कि यही हदीसें हजरत से हमने सुना, तो दूसरे मसले के थे जब हुजूर ने ये फरमाया कि मैं भी नहीं मगर कि अल्लाह ताला ढांप ले अपनी रहमत में, तो कहा कि हम तो हुजूर के मुताबिक समझते थे कि इसका कोई सवाल ही वहां नहीं होगा, हुजूर के खौफ का खशियत का, जो हुजूर भी डर रहे हैं तो फिर उम्मत को क्या हक है कि नहीं डरे, और उनके मते क्या ख्याल करेंगे कुछ उन पर कोई आई है बात, हुजूर तो ये डर रहे हैं अपने गुनाहों से, डर रहे हैं गुनाह नबी से क्या होगा, ये डर तो है। अनल मौत सरी अनल मौत अरफ बेदंबी, एक महीना ब्याज किया इस पर किताब, अनल मौत अरफ बेदंबी, मैं अपने गुनाहों का एतराफ करने वाला हूँ। असअलो का मसरत मिस्किन वो अब तहरे के इतिहाल मुझे जमीन, ये तीन बार तो सुना मारा याद हो गया, याद तो नहीं किया है। अनल मौत अरफ बेदंबी, अपने गुनाहों का मैं एतराफ करने वाला हूँ, और तरफ बेदंबी असर मसरत मिस्किन, जैसे मिस्किन एतराफ करता अपने गुनाह मैं भी करता हूँ। अब पहले इले के इतिहाल मुदरमी दलील, जैसे गुनाहगार जो है निगराता है होता है उसी समय, कौन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, जब ये दुआएं सुनी एक साहब ने वो फौरन कहा कि हमने नबी के मतलब हम लोगों को तो कई इस्तेदार भी नहीं कि ऐसी सुना, कभी कौमों को मालूम नहीं था कि नबी ये भी दुआ करता होगा, इतना डरता होगा, रुजू कर लिया उन्होंने। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इन हादिस से ईमान के अंदर हमारे जिला पैदा हो होकर बोला। दोबारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं भी नहीं अपने अमल से जाऊंगा, मगर जबकि अल्लाह ताला ही रहम फरमाया, अल्लाह ताला रहम फरमा तभी जा सकता हूँ। अमल की कितनी तरगीब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ए मालू ए फातिमा अमल करो, मेरा नसब तुमको बचा नहीं सकेगा, तमाम अपने कबीले वालों का अमल करो अमल करो, ये नहीं कि मुतमिन कर दिया अमल ना करो, ये कहीं नहीं है, ये मालूम है कि नहीं, लातामलू है कहीं माला ना, ये मालूम अमल करो, ये नहीं कि उम्मीद दिलाने के लिए कह दो बेटा सो खूब सब नमाज में छोड़ दो, अल्लाह में अब रहीम है, कहीं नहीं। दोबारा जब ये आज पढ़ा बुला था ओसामा ने पढ़ा ये आयत, तो कहा हम जो बयान करते हैं उसमें पूरी दलील ये आयत कभी जहन में नहीं आएगी। ये आदमी जो अमल करना है गुनाहों से बचना है, क्योंकि अमल से अल्लाह ताला जदा भी देगा और सजा भी देगा, दोनों है। और वो जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमाया कि मैं भी उससे अल्लाह की रहमत ही जाऊंगा, यहाँ मालूम से अमल से आदमी जाएगा, तो मालूम हुआ कि ये नहीं है कि अमल का कोई असर नहीं है, दूसरी बात है, दूसरी बात अमल से भी अल्लाह ताला जला देंगे, अच्छा अमल होगा तो अच्छी जला देंगे। बहरहाल हुजूर फरमा रहे हैं कि कोई अमल से नहीं जाएगा, तो मैं तदबीर दिया कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हर उमैं अमल मिसकाल ज़र्रत खैर मिनहा, है ना, जो जरा भी कोई शर करेगा वो भी देखेगा और जो अमल करेगा नेक वो भी देखेगा। यहाँ तो ये है और वहां ये है कि कोई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे से मालूम होता है। तो मेरे बहुत बड़े आदमी थे माई लाइन साहब देवरा वगैरह वाले थे, तब भी जमात के सरबरा बैठे हुए थे, मैंने कहा हजरत इसमें एक किस्म का मुआवजा है,
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कोई कोई शख्स अमल से जन्नत में नहीं जाएगा, और अल्लाह फरमा रहे हैं कि अमल करो अमल ही से जाओगे, तो जरूर तस्दीक तताबू नहीं है क्या है। तो मैंने कहा शायद और निर्धारित किया था, मैंने कहा अल्लाह ताला जो फरमा रहे हैं वो मकाम रबूबियत से फरमा रहे हैं, रब अपने बंदों की कदर है, जितनी परेशानियां हैं उलझने हैं तमाम तो खतरात हैं, उसके बावजूद भी हमको नहीं छोड़ता, मस्जिद जाता है नमाज पढ़ता है, खतरात है क्या होंगे, तो अल्लाह ताला सारे रुबूबियत में बयान कर रहे हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अब्दियत में फरमा रहे हैं। अब्द का यही है कि अपने मालिक के सामने कुछ भी करे उसको कम समझे, अपने मालिक के सामने अब्द से हर जगह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्द ही गिरा, असरा बेअब्दी ही, असरा बेअब्दी ही, अपने बंदे को ये नहीं अपने रसूल को नहीं फरमाया अब्द। अब्द की सबसे बड़ी खुशियत है कि हर चीज पर इख्तदार, अपने अमल को भी अमल न समझे। तो अल्लाह ताला भी कहते हैं कि हम थोड़े अमल को भी तुमको जन्नत भेज देंगे, तुम क्या बड़े अमल को करके क्यों, जब तुम कुछ नहीं समझोगे तो हम सब कुछ समझेंगे। अब्द का यही है कि अपने मालिक के सामने अपने को मिटा दे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाकी कौन मिटाने वाला था। अल्लाह मिनी असल कर अब ये अल्लाह मैं अल्लाह अना अब्द का मैं अल्लाह मैं आपका गुलाम हूँ, आपके गुलाम का बेटा हूँ, आपके बाली का बेटा हूँ। ये क्या है, अनानियत को फरा करना। तो अल्लाह ताला की चीज बहुत पसंद है, ये है कि अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दियत की बिना पर फरमा रहे हैं कि हमारा अमल क्या है अल्लाह के रूबरू के सामने, पहाड़ में अमल हो राय के बराबर भी उसके कर नहीं। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं तुम राय बराबर ईमान लाओगे और अमल करोगे तो पहाड़ उसको बना देंगे। चाहे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मशहूर हदीस वाला ना, मैंने इन्हें बयान किया था कि तीन हदीसें ऐसी हैं, एक तो है बहुत रजा की और एक बहुत है अजाब की। अजाब की वो है बहुत डरने की बात है कि आलिम को बुलाया जाएगा, कहा जाएगा तुमको इल्म दिया तुमने क्या किया, कहा अल्लाह हमने पढ़ा पढ़ा ये क्या, कहा नहीं तुमने सब इसलिए कहा किया कि तुम आलिम कह जाओ, मुख्तसर ये जान भेज दिया जाएगा। मुजाहिद बनाया जाएगा, तुमने क्या किया, कहा मैंने अपनी शुजात से बहादुरी से ये किया वो किया, कहा सब तुमने इसलिए किया कि तुम शुजा कहे जाओ। इसे मालदार बनाया जाएगा, क्या किया हमने तुमको माल दिया था, कहा हमने ये किया वो किया, ये है बड़ा सा बड़ा, कहा सब तुमने अपने नाम के लिए किया कि सखी कहे जाओ, ये सब आमाले खैर थे लेकिन बदनीयती की वैसे काम नहीं है, हमारे खैर है नहीं जान देना है दिल रात रखना है करना है, लेकिन चूंकि नियत उसके अंदर खैर नहीं थी अल्लाह के नहीं थी बखिलाफ उसके, मैंने बयान किया था वो भी तकलीफ जब्त होगी कहीं गई है ऐसा ना कोई जहन में आ गया, और ये भी कि तीन ये है और तीन ये है। उम्मीद की आयत कौन है, एक गार था उसमें कुछ लोगों ने उसमें बना दी थी चटान गिरी, सब अंदर हो गए। अब तीनों ने कहा कि भाई अब तो कोई निकलने की सूरत नहीं, जो अमल तुमने किया है कोई खैर उसी के सहारे से अल्लाह ताला से दुआ करो, अल्लाह हमने ये अमल किया है छोटा सा से उसकी वजह से इस चटान को, एक साहब थे उन्होंने कहा कि मैं अपनी माँ को दूध पिलाता था, आता था बाहर से चरा के बकरी वगैरह, तो माँ को दूध पिलाता था बगैर उसके मस्त होता नहीं था, एक दफा ऐसे अम्मा सो चुकी थी, मैं खड़ा रह गया लेकर के, अम्मा सो चुकी थी, सुबह हो गई नहीं खड़ा रहा बस, कहा बेटा क्या, कहा अम्मा आप सो गए इसीलिए, कहा ये अल्लाह अगर मैंने इस अमल को आपके लिए किया है तो चेतन खुल दीजिए, एक शख्स बनाया जाएगा अमीर होगा।
मालदार, अब देखिए सब उसी मालदार, कहा भाई तुमने ये अल्लाह हमारे एक मजदूर ने मजदूरी की थी, पैसा दो पैसा गुजरान ऐसी रहा, वो लिया नहीं वो चला गया, तो मैंने उस मजदूरी को लगाया तजारत में, और तजारत में इतना माल हुआ कि जब वो आया तो मैंने कहा उस सब माल तुम्हारा है, उसको ताजूंगा कि कैसा, क्या नहीं जो तुमने मजदूरी में छोड़ा था उसी को मैंने लगाया तजारत में, उसका ये है समय, कहते हैं लेके चला गया, एक भी मुझको दिया भी, ये भी उसने दिया है। और तीसरा क्या हुआ था, हुस्न जमाल वाली औरत सचेदार बहन थी, पकड़ो पाकड़ दौड़ वो आई कुछ लेने के लिए, मदद के लिए, कहा जब तक मेरी आरजू पूरी नहीं करोगे मैं नहीं दूंगा, मैं नहीं दूंगा, उसने कहा मैं तैयार हूं, लेकिन जब हर तरह उसे तैयारी की आमादगी की तो खुदा से मैं डर गया, है नहीं, मैंने काम नहीं किया, अगर मैंने अल्लाह के लिए किया है तो अच्छा था, तीनों खुल गए बाहर निकल आए, अल्लाह ताला की नेमत, अल्लाह ताला का करम, अपने नेमतों से नवाजे में उनको देते होंगे, बहरा अल्लाह ताला ने अमल का बदला, ये अमली का बदला है, ये मैं कह रहा हूँ अमल का बदला, अल्लाह ताला के इस रवैये में कभी इख्तलाफ नहीं, अल्लाह ताला हम सब लोगों को नेक आमाल की तौफीक दे, और छोटे अमल को भी छोटा अमल न करें, समझे, छोटा अमल भी कर लो, अगर खाना खाए हो तो इसी जगह से ले जाओ कि कैलूला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत है, हो सकता है इसी वजह से तुम्हारी मफरस हो जाए, फरमाया मुजद्दी साहब ने फरमाया है कि खाने के बाद कैलूला करना कितने बकरियों की कुर्बानी से बेहतर है, इसलिए कि हुजूर की सुन्नत है, जिस अमल की निस्बत हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो जाए, चूंकि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीम है, अल्लाह के नजदीक उनका रुतबा है, इसमें जो भी अमल करेंगे वो अल्लाह को पसंद होगा, और जो भी उनके वास्ते से अमल करेंगे उसकी मकबूलियत होगी, जज़ा हमारे कहा हमारा कि अल्लाह ताला छोटे छोटे अमल की जज़ा किसी को भी देता है, तो अल्लाह ताला इसी तरीके से वो भी अमल जज़ा बदअमली की भी देता है, तो अल्लाह ताला ने यहाँ ये फरमाया, तो मैं ये बयान करता था, बयान किया था शायद आप रहे बहुत बयान किया था, तफसील से बयान किया, और तबीयत मुसलमान से ज्यादा थी, मैंने कहा कि अल्लाह ताला के नजदीक छोटे अमल की भी कदर है, कि मेरे बंदे ने बावजूद ही परेशानियों के इस अमल को किया उसे, तो अल्लाह जो कुछ जिससे नवाजना देकर, लेकिन बंदे को तो यही समझना चाहिए कि अल्लाह ताला की बख्शिश है, मेरे अमल की कोई हैसियत नहीं है, बारा ये है, ये आयत पढ़ी से देर हो जाएगी, इस लोहा फसल और ला तसरू सवाकुम इनमा तुजो नमा कुल तुम तामू, कहते हैं उसमें दाखिल हो जाओ, इस लो उसमें दाखिल हो जाओ, हाँ उसकी सहार करना या सहार न करना, दाखिल तो नहीं अब छूट नहीं सकते, तुम्हारे हक में दोनों बराबर है, अगर सब्र करो तब भी न सकते, क्योंकि इसी में रहना निकल नहीं सकते, नहीं लेकिन कुफ्र रहा होगा तभी तो उसे अल्लाह ताला की तरफ से है कि ये माल भी निकालेंगे, लेकिन ये सूरत कुफार के लिए मालूम होती है कि नहीं, क्योंकि जहन्नम से निकाला भी जाएगा, डाले हुए खुद आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वलस्तौफ युती करब का फतरना, अल्लाह आपको इतना देंगे राजी हो जाएंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे कि मैं राजी ही नहीं हूँ जब तक मेरा कोई उम्मती जहन्नम में रहेगा, है कि नहीं, इसी वजह से जाफर सादिक फरमाते थे कि आम लोगों के नजदीक तो उम्मीद की आज यह है ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह के रहमत से ना उम्मीद रहो, आम लोगों के नजदीक अजरा आयत अर्जा आयत सबसे उम्मीद वाली आयत यह है, लेकिन हम अहले बैत के नजदीक
हर जाए तो वह है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन फरमाएंगे कि मैं राजी नहीं हूंगा जब तक कि कोई मेरा उम्मती जहन्नम में रहेगा। फरमाते हैं कि जिसका ईमान उसको पता भी नहीं कि हमारा क्या ईमान है क्या है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जान अल्लाह ताला उसको भी निकालेंगे जहन्नम से। हाँ अहले बैत के रहनी अर्जा आयत ये है, हजरत बहुत शान से इसको बयान करते थे, मैंने भी बयान किया वहां आपसे शायद मेरी ये थे हमारा उस्मान साहब के लड़के थे बहुत बुरे, क्योंकि वो भी सैयद हम अहले बैत के रहनी अर्जा ये आयत ये है कि वह रसौ फयोती कर फतरा आपको अल्लाह इतना देगा कि आप राजी हो जाएंगे। ये अहले बैत की बात बहरहाल ये अमर है इस पर कह रहा हूँ कि ज्यादा तो है लेकिन निकाले जाने की भी रवायतें हैं। इसमें आपको वो उम्मीद इससे तो खौफ होना चाहिए और उन हदीसों को मुस्तैद रखें कि उम्मीद भी रखना चाहिए। बारह उसमें दाखिल हो फिर खा उसकी सहार करना या सहार न करना तुम्हारे हक में दोनों बराबर है, जैसा तुम करते थे वैसे तुम बदला दिया जाएगा। अब भी बताओ क्या तुम्हें यह अज़ाब जहन्नम नजर आ रहा है या नहीं, अब बताओ कि तुम्हें यह अज़ाब जहन्नम नजर आ रहा है या नहीं, अगर हिम्मत है तो अब इसका इनकार करो। तो दूसरे जाने का इनकार करते थे जहन्नम में क्या आमाल में जो जलाए हैं उसी का तुम इनकार करते थे, न जन्नत का तुम इकरार करते थे न दोज़ख का, अब दोज़ख का बचो इससे, अब भी इनकार है, अब तो तुमको मुशाहदा हो गया ये अल्लाह का। अब भी बताओ कि तुम्हें यह अज़ाब जहन्नम नजर आ रहा है या नहीं, अगर हिम्मत है तो अब इनकार करो, अच्छा अब इसमें दाखिल हो जाओ फिर तुम सब्र करो या ना करो बराबर है। दस आयत में सर अब फिर तुम सब्र करो या ना करो बराबर है तुम पर दोनों, तो बराबर है तुम पर दोनों, न तो तुम्हारे वावैदा से जहन्नम से छुटकारा मिल सकेगा, वावैदा करोगे तो उससे जानना चले जाते हैं, और नहीं होगा कि अगर तुम सुकूत इनकियाद अख्तियार करो यानी खामोशी अख्तियार करो कि हम सब्र ही करेंगे, इसका भी कोई फायदा नहीं होगा। दुनिया में अगर कुछ सब्र कर लिए होते तो सब्र का क्या है, असब्र मिफ्ताहुल फरज है, मशहूर है, सब्र जो है कुशादगी का दरिया है कुंजी है, और तुमने सब्र ही नहीं किया, हमारे शरिया को लिया ही नहीं, तुमको नमाज पढ़ने में तुम सब्र नहीं कर सके, वजू नहीं कर सके, जब उसका मजा दी होगा, अब सब्र करो या ना करो कोई बराबर है तुम पर दोनों, न तुम्हारे वावैला से जहन्नम से छुटकारा मिल सकेगा, और नहीं ये होगा कि अगर तुम सुकूत इनकियाद के अख्तियार करो तो तुम पर कुछ आराम कर दिया जाए, सब खत्म। देखिए डरने की बात है, जैसे उम्मीद की आते हैं यह खौफ की भी आता है, दोनों के दरमियान में रहना ही ईमान है। अल ईमान बन खौफ हो ले जाए, बहुत मशहूर बुला है ईमान खौफ हो ले जाके दरमियान, अल्लाह ताला हम सबको ऐसा ईमान दे। तो मैंने बहुत बयान किया है, हजरत भी चूंकि बयान करते थे तो मैं भी हजरत माना मोहम्मद अली मुंगेरी से कोई पूछता कि मिजाज कैसा है, फरमाते क्या मेरा पूछते हो जब तक कि वहां उधर से निदा न हो जाए कि जन्नत में चला जाए, उस वक्त तुम मिजाज न पूछे। फिर तशरीफ खुद ही फरमाते थे इससे मालूम है कि बंदा बैनर खौफ होने जा रहता है, बड़े आदमी है वो भी बानी नदवा है। मौलाना कासिम साहब फरमाते थे कि अगर मौलवियत का धब्बा न रहता तो कासिम अपने को ऐसा मिटाता कि पता नहीं चलता कासिम कब फटा हुआ कब मर गया। ये दोनों बानी का हाल है, न डरते थे खौफ है खुदा। माना मोहम्मद कासिम साहब बानी है दारुलूम नदवा, मैं वो दारुलूम देवबंद और ये बानी है दारुलूम नदवा, लेकिन दोनों खौफ ये नहीं कि हमें सही बड़ी हमारा सबा हमारा सा मरवा लिया था अब हम नहीं, तो और ज्यादा खौफ बढ़ता जाता है। अपने अमल में भी शुबा होता है कि अमल हम खुलूस से कर रहे हैं नहीं कर रहे, और नहीं ये होगा कि तुम सुकूत इनकियाद अख्तियार करो तो तुम पर कुछ रहम कर दिया जाए, नहीं बल्कि अज़ाब जहन्नम हर तरह बरकरार रहेगा। ये अल्लाह ताला की आयत का तर्जुमा, असल बात यह है कि तुमको बदला उसी चीज का दिया जाएगा जो तुम किया करते थे,
यानी कि हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहे हैं, मगर जो तुम्हें बस आमाले साधे नहीं आमाले सैया किया है जो तुम्हें करते थे तो मगन भी रहते थे, कोई टोक नहीं सकता था, तेरे बाप ने समझते थे, आज उसी का बदला तुमको, उसी चीज का बदला तुमको दिया जाएगा जो तुम किया करते थे। तुम दुनिया की जिंदगी में होश हवास और अपने कसब और इख्तियार से कुफ्र करते रहे हो, तुम मार्फ़त कुरान इसी से नकल किया भाई, तुम होश हवास दुनिया में दुनियावी जिंदगी में होश हवास और अपने कसब और इख्तियार से कुफ्र करते रहे हो, जो अल्लाह ताला की सबसे बड़ी मासियत है। कितने मगन है लोग, तो आने वाला आने वाली किस्त चाली जाएगी, बहुत मगन है, जो चाहे करें कर लो, लेकिन सबको आने वाला है, ये सबके लिए है, खाली हम गुनहगारों के लिए नहीं है, ये काफिरों के लिए भी है, बल्कि असर तो वही लोग। तुम दुनिया की जिंदगी में होश हवास और अपने कसब और इख्तियार से कुफ्र करते रहे, जो अल्लाह की सबसे बड़ी मासियत है, कुफ्र करते, अल्लाह का इनकार, इस इनकार पर हमारे ऊपर परेशानियां हैं, ये नहीं कर सकते, जो अल्लाह की सबसे बड़ी मासियत है, और कभी तुम उसका एहसास भी तुमको नहीं हुआ, ये इतनी बड़ी चीज है हम कर रहे हैं, तुमको एहसास भी नहीं हुआ, अब बहुत हो चुका, अच्छा लिख रहे हैं, अब बहुत हो चुका, इस बगावत और नाफरमानी को छोड़ दिया जाए तो तुम जब दुनिया में कभी कुफ से बाज आए और अल्लाह की बगावत और मासियत में न छुआ, तो फिर अब उसकी सजा भी यही है कि बस तुम हिम्मत हमेशा आजाद में रहोगे, ऐसे मुजरिम थे कि इन चीजों को छोड़ा नहीं, उलमा भी कहते थे, किताबें भी आई, सब कुछ क्या, अब तो एहसास आम हो चुकी है, कोई उज़ नहीं कर सकता मौलाना, अब दुनिया में कोई उज़ नहीं कर सकता कि हमको मालूम नहीं अल्लाह में कौन है, अब कोई किसी मुल्क में कोई नहीं कर सकता, पहुंच चुकी है, यही तारीफ करते हैं उलमा, यही बयान करते हैं है कि आजाद कहा कि जी तक नहीं पहुंची, अरे शरीयत जहां तक पहुंची नहीं तो क्या होगा, तो पहले तो ये था कि जहां नहीं पहुंची वो दो जगह पर पूछते कि बस है क्या है, या अब तो मौलाना मेरा ख्याल है कि पहुंच चुकी है, अब कोई उसे नहीं कर सकता इल्ला माशाल्लाह, कोई करेरा घाटी वेटी में हो बिल्कुल तो वही कर सकता है, अब पहुंच चुका है, लोगों का पहुंचाने वाले पर सजा है, अब ऐसे लोग छूट सकते हैं, जो दीन को पहुंचाने वाले उन्हीं की सजा है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को दीन पर साबित करना पड़ता है, बहुत बड़ी नेमत है वाला दीन पर साबित रहना इस जमाने में बहुत बड़ी सजा। हदीसों में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आखिर में दीन पर चलना ऐसे ही है जैसे हथेली पर अंगार रखना, सही हदीस है कि नहीं, सबसे ज्यादा मबूस ये दीन हो गए, लिखा है कि ऐसा जमाना आने वाला है कि अमल बिल मारूफ नहीं आने मुकर करने वाला मुर्दार गधे से भी बदतर हो जाएगा, यही जुर्म होगा उसका कि क्यों तुम कर रहे हो, अली इब्दामी है रवायत, या फिर अमल बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर करने वाला मुर्दार गधे से भी बदतर हो जाएगा, आज भी जमाना है कह नहीं सकता कुछ, अपने लोग कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं इस्लाह और तरबियत का नाम नहीं, लेकिन जो आँख खुलेगी तब पता चलेगा सबको, देखिए और कभी तुमको इसका एहसास नहीं हुआ कि अब बहुत हो चुका, इस बगावत ना फार्मिंग छोड़ दिया, कभी सब बगावत करते रहे, लोगों पर जुर्म करते रहे, जुर्म अब तुम्हारा ऐसा है कि अब तुम छूट नहीं सकते, तो जब तुम दुनिया में कभी कुफर से बाहर ना आए और अल्लाह की बगावत और मासियत को न छोड़ा, फिर अब उसकी सजा भी यही है कि बस तुम हमेशा अज़ाब जहन्नम में रहोगे, जैसा कि हमेशा कुफर किया उसकी सजा भी दवाम और हमेशगी की सूरत में होगी, इस वजह से आह मुबाइला से भी कोई काम न चलेगा और सुकूत और खामोशी भी कोई मुफीद न होगी। दूसरी आयत इसी मुनासिब तर्जुमा कर देता हूँ, या कफरु ला ततज़ुर यौम इन्नमा तुज़ौना मा कुंतुम तअमलून, ऐ काफिरो आज तुम उज़्र मत करो, बस तुमको तो उसी की सजा मिल रही है जो तुम कुछ किया करते थे,
ये उन्हें पेश करने की मुमानियत केंद्रित है जिस पर काफी दोजख में दाखिल होंगे। उसमें उनसे ये बात कही जाएगी, काफी कहेंगे वल्लाह रब बड़ा माकुन्ना मुशिकीन, बतौर माजरत के कहेंगे ये हमारे रब, लेकिन इस दरख्वास्त से उनको कोई फायदा नहीं, आप हमको लौटा दीजिए, हम अमल खैर करेंगे, क़यामत में कोई बहाना न चलेगा। यानी क़यामत के दिन जब जहन्नम का अजाब सामने होगा, उस वक्त मुनकिरों से कहा जाएगा कि हिले बहाने मत करो, आज कोई बहाना नहीं चलने वाला है, बल्कि जो कुछ करते थे उसकी पूरी पूरी सजा भोगने के लिए तैयार हो जाओ, हमारी तरफ से कोई जुल्म ज्यादती नहीं, तुम्हारी अमाल में जो अजाब की सूरत में नजर, तुम्हारी अमाल है जो अजाब की सूरत में नजर आ रहा है। इशाब फरमाया गया है कि उस रोज उनसे कहा जाएगा कि काफिरो अब हीले बहाने मत करो, अब हीलों और बहानों की कोई गुंजाइश नहीं, इस मजामीन को सिर्फ काफिरों ही नहीं ये मोमिनीन के लिए भी है, सबसे लिए। अब हीलों बहानों की कोई गुंजाइश नहीं, आखिरत की कमाई मिलने वाली दुनियावी जिंदगी की फुर्सत भर तुमने गवा दी, यहाँ कुछ मिलता कब जबकि वहां तुम कुछ कदर किए होते अपने औकात की, जिसके तदारुक की अब कोई सूरत मुमकिन नहीं है, वल अयाज बिल्लाह अल्लाह ताला ही पनाह में रखे। सो उस दिन किसी के लिए किसी उज्र और माजरत की कोई गुंजाइश न होगी, हर किसी को अपने किए कराने का भुगतना बहरहाल भुगतना है, और जिसे अपनी दुनियावी जिंदगी में जो फसल भेजी थी उसको उस दिन काटेगा, जो वो फसल उस दिन काटेगा। तो उसे कहा जाएगा अब तुम लोग दुनियावी जिंदगी में अपने किए कराए का भुगतान भुगतो, ये किसी और के जराये में तुम्हारे खाते में डाल दिए गए हो, बल्कि ये सब कुछ, और ये नहीं कि दूसरों के अमाल तुम्हारे खाते में, बल्कि ये सब कुछ तुम्हारा अपना किया कराया है। इन नमा को हंस के साथ बताया कि तुम लोगों को तुम्हारे इन्हीं अमाल का सिला बदला दिया जाएगा जो तुम खुद करते थे, दूसरे की वजह से नहीं। अब इस पर बवाला मचाने और चीख पुकार करने का कुछ फायदा नहीं, इससे बचने के लिए कोशिश का मौका हयात दुनिया की फुर्सत दुनिया में है, जिसको तुमने कुफ्र इनकार ही के हाल में बदल दिया। दुनिया ही में अगर कोई माजर कर लेते सब कुछ माफ हो जाता, तुमने कुफ्र और इनकार ही की हालत में गुजार दिया, अब इसकी वापसी और तलाफी माफात की कोई सूरत मुमकिन नहीं, अल्लाह अल्लाह ताला हमेशा अपने ही मान में दुआ कर रहा है मुसन्निफ मलाई साहब, अल्लाह ताला हमेशा अपने ही मान में रखे और हर किसी की मजल्लात यानी लगदिशों से हमेशा महफूज रखे। आमीन या रब्बिल आलमीन या अरहम आलमीन या अकरम आलमीन, अल्लाह ताला हम सब लोगों को इबरत हासिल करने नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। जन्नत की भी आयात है, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तद्उउन, जो कुछ करोगे सब मिलेगा वहां, ये नहीं किसी भी यही है, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तद्उउन नुज़ुलन मिन गफूर गफूर रहीम हुआ है। कुफ्र की सजा और है, और ईमान में जो कोताहियां हैं अगर सही दिल से ताबा करे वो भी माफ है। ये आज बहुत अच्छी है मुझे, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, तुम्हारे लिए वो है जो तुम्हारी नफ्स ख्वाहिश करेंगे, और जो भी चाहेंगे वहां मिलेगा, जिस फल को चाहोगे जो भी राहत की चीजें हैं सब कुछ मिलेगा। इन चीजों का इश्तेहार बहुत जरूरी है। हमारे हजरत अकील बहुत उलमा से भी कहते थे कि जमाने में उम्मत को जन्नत और दोजख के बयान से रास्ते बनाया जा सकता है, माशाल्लाह से ढंग के जो भी आता है मालूम यहाँ ये बातें करते थे। इस जमाने में जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दोजख और जन्नत की आयतें शुरू में बहुत नाजिल हुई, अब भी उसकी जरूरत है दो दर कर लिया। मां अब्दुल माजिद दहियाबादी ने कहा, मां थानी सिंह हजरत
अल्लाह ताला तो जन्नत तो दोजख ऐसा जिक्र करते हैं, मौलवी तो नहीं कहते। हजरत तारिक कहा हाँ अभी बात यही मैंने कुछ रहा बात यही कि अल्लाह ताला तो बार बार दोजख जन्नत ही का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन मौलवी तो नहीं कहते। उन्होंने इश्काल था तो बेटे का लुप्त है कहते थे, मौलवी तो नहीं कहते। कहा हाँ भाई बात मगर अल्लाह ताला हम सब लोगों को आमाल सालेह की तरफ बढ़ता है। छोटे छोटे अमल को बड़ा समझ के कीजिए, ये अमल हम करेंगे अल्लाह ताला किसी को अच्छी बात कह दिया समझो कि इसका भी स्वाब हो जाता है, इसी से बख्शिश हो जाए। अगर कोई दे दिया फरमाते हदीस में आता है मन नफसा कुर्बत मिन कुर्बि दुनिया नफसल्लाह फिल आखिरह कुर्बत आखिरह है। कहते हैं जो शायद दुनिया में किसी कुर्बत को दूर किया बनना फसा कुर्बतन में ये किसी कुर्बत को किसी परेशानी को दूर किया किसी से तो अल्लाह ताला उसके बड़ी कुर्बत को दूर करेंगे आखिरत में। बहुत जबरदस्त हदीस है मुझे मैं तो समझता हूँ ये हदीस है बुनियादी हदीस है। नबी कह सकता कोई दूसरा कह सकता है बनना फसा कुर्बतन में एक रोटी का टुकड़ा किसी ने आ किया उसकी तोड़े तवज्जो किया और उसके थोड़े मदद किया उसी की निजात हो जाएगी। बहुत ज्यादा अमल की जरूरत जितना चाहे अमल करे लेकिन छोटे अमल की भी कदर करना चाहिए। इसमें साहिब मिरकात मस्त हो गए हैं मौलाना साहिब मिरकात इस हदीस में लिखा है कि जब एक मामूली कुर्बत को दुनिया की कपड़ा नहीं है कपड़ा पहना दिया, भूखा है खाना खिला दिया, मरीज है उसके लिए दवा का इंतजाम किया, यही कुर्बत है। कहते हैं जब इस दुनिया की कुर्बत को दूर करने का इतना नफा हो तो मशायख जो वसाविस के कुर्बत से निकाल रहे हैं और मतलब गुनाह के मैदान से निकाल करके तस्दीक की चोटी पर उसको ले जा रहे हैं क्या है? वहां उनको नफा नहीं मिलेगा? बहुत उनका लिखा होता मैं वो लफ्ज नहीं कह पा रहा हूँ जो मशायख कुर्बत वसाविस के घर आते हैं कितने लोग आते हैं बस ये मुतला है तो वसाविस की कुर्बत से निकाल करके तहकीक की चोटी पर ले जा रहे हैं, गुनाहों के जुल्मत से निकाल करके ताआत के रोशनी में ले जा रहे हैं, क्या उनको कुछ नहीं मिलेगा? माने वो भी कुर्बत एक है, ये दुनियावी कुर्बत है, ये उखरवी कुर्बत है, ये जिस्मानी कुर्बत है, ये कल्बी कुर्बत है। जो इसका कल्बी कुर्बत को से निकालता है और तहकीक के मैदान में उसको ले जाता है ये मामूली काम अल्लाह के नजदीक है। अम्बिया अलैहिम सलात इसी कुर्बत के लिए आए जो कुफ्र की कुर्बत में थे शिर्क की कुर्बत में थे उसको निकाल करके ईमान के नेमत में ले आए। जाहिर की कितना सवाब हुजूर को मिला होगा अब मिलता होगा ठीक है। अब वो अल्फाज से देख लीजिए यहाँ लेकर ये हजरत हमारे सुनाते अजीब वही कैफियत मरना फसल पूरे पूरा बयान है मेरा ख्याल है हजरत का इसी पर कि जो मामूली कुर्बत या खाने पीने की दवा के लिए है जो इस कुर्बत के दूर करने का इतना सवाब है तो कोई शायद दीनी कुर्बत को ईमानी कुर्बत को कलमी कुर्बत को निकालता है और निकाल करके तहकीक के मैदान में लाता है या तहकीक की चोटी ये लिखा तहकीक की चोटी पर ले आता है तो क्या उसको अल्लाह ताला महरूम करेंगे? असल कुर्बत यही है, असल कुर्बत जो है यही है कुफ्र की कुर्बत शिर्क की कुर्बत बिदआत की कुर्बत इससे निकालता है और सुन्नत के मैदान में ले आता है उसकी जुल्मत से निकाल करके सुन्नत के नूर में ले आता है। بہت بڑا درجہ ہے اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے وآخر دعوانا الحمد للہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ کے دے اللہ تعالیٰ اپنے نافرمانیوں سے بچائے اور ظاہری باتیں فرما برداریوں سے ہمارے قلوب کو بالکل آگاہ فرما دے متصف فرما دے اللہ تعالیٰ کو اللہ کے معاصی سے بچائے اللہ کے طاعات کی توفیق مرحمت فرمائے اور جو پریشانیاں کسی قسم کی بھی ہیں دنیا بھی دینی اللہ اس کو دور کرنے کی توفیق خود اپنے طور پر بھی عمل کریں اور دوسروں کو بھی اپنے اولاد کو اپنے پڑوسیوں کو اپنے مسلمانوں کو اس قربت سے نکالنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ بہت اجر و ثواب دیں گے جس کو آنکھوں نے دیکھا نہیں کانوں نے سنا نہیں قلب بشر کو اس کا خطرہ بھی نہیں گزرا اللہ ہم سب کو توفیق دے وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين